विद्युत आपसे जानना चाहूंगा, सबसे पहले प्लीज हमको ये बोलो, आप यहाँ पे हनी सिंह ने जो रैप किया है उस पे आप लिपसिंग कर रहे हो, और मुझे पता लगा है सेट पे भी एकदम ऐसा हर समय चालू रहता था, योर थॉट्स ऑन द सेम? यार हनी सिंह इज लाइक अ लेजेंड एंड ब्रिलियंट गाय, एंड इट वाज सच अ प्लेजर टू जस्ट रैप, एंड आई वाज लकी दैट ही वाज नॉट देयर सो दैट आई कुड डू इट, एंड बहुत मजा आया. बट फर्स्ट थिंग्स फर्स्ट, आई नीड टू वेलकम सुखबीर, एंड द होल नेशन इज वेरी प्राउड दैट यू आर बैक सर. एंड मैं जिनको भी बोलता हूँ सुखबीर हो, तो मिले कि नहीं मिले, मैंने कहा यार बहुत लंबे हैं वो. एंड आई हैव टू टेल यू दैट वी वॉन सेट उर्वशी एंड आई एंड एवरीबडी, दिस मैन कैन मूव, एंड व्हेन ही मूव्स अ परेश हैज टू स्टॉप. दिस मैन कैन रियली मूव वेरी वेल, एंड दैट इज ट्रू. आई नीड टू थैंक अ लॉट ऑफ पीपल, सो लेट मी जस्ट टेक दिस ऑपर्चुनिटी, सुखबीर, मीर ब्रदर्स, एवरीबडी. बट the whole look had been put together by Akshay Tyagi, who's a stylist, and you can see it's looking fabulous. It is. Priya Gupta, thank you very much, you've been very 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 kind. Paresh and his team, the two lovely people you saw, so thank you everybody. It was just an amazing experience working, and I hope we keep doing this. Well, talking about singles, isse pehle Dillagi mein humne dekha romance, wo emotion, you know, sab kuch bahar tha, abhi action, romance, aur abhi yahan sir dance, matlab kya action, ye pura mixture hai dance aur action ka yahan. हाँ, मतलब जो लोगों को देखना वो सब दिखा देंगे यार, सब दिखा देंगे. वाह क्या बात है, अच्छा काम कर रहे हैं. उर्वशी, दिस वन्स फॉर यू. डांस करना इसमें और साथ ही डांस के साथ एक्शन करना, वो कितना अलग था और क्या था? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आई'd लाइक टू थैंक यू सो मच टू ऑल द मेंबर्स ऑफ मीडिया एंड ऑल द डिग्निटरीज प्रेजेंट ऑन हियर. आई हैव टू कन्वे माय रिगार्ड्स टू सर्टेन पीपल. आई'd लाइक टू thank first and foremost my director Sam Ahmed, because I think it's his entire, like the whole idea. Well, we all have a reference picture in mind, and this single had a script, a sort of like, you know, a character, and he had this Angelina Jolie, Lara Croft in his mind, and I had my own reference picture in my mind, which was of a completely a real badass girl, a girl who's very uncompromising and a very rough, tough girl. So I had a fun, most of all, I've been dancing since the age of 3, doing Bharatanatyam, Kathak, but this was my very first attempt when it comes to sword fighting, and I completely enjoyed it with this hunk, with the Jambal. I feel I think he's the best co-star, and it's been so enriching experience to work with him. He's just so brilliant and super hardworking. He's been very supportive, and I think people are loving the pair, and people are loving him, whatever he's done. So I think when the entire team is superb and great, even the result comes out to be great. Also, Sukhbir, we all have been very big fan of you, so, and it's a privilege that you especially came down from Kenya to shoot with us, and you're a fabulous dancer. Without any rehearsals, he was able to do those moves. I think that was really crazy. So thank you so very much for being part of our music album. Apart from that, I love you, Meet Bros. You are amazing. Harmeet and Munmeet, I think they have just added the charm in the entire video. Kumarji, thank you so much for being there. And Paresh, if you wouldn't have been there, I don't think so we would have managed to look so stylish, high on style, and whatever you're seeing us doing, like in terms of dancing, it's all Paresh. So Paresh, thank you so very much. Sam, again, thank you so very much. And last but not the least, I would like to thank T-Series family, Divya ma'am, Bhushan sir. I believe they're not here, but I'll always be thankful and very grateful to both of them. Thank you. Thank you so much. ऐसा लग रहा, बोलते जाओ हम देख रहे हैं, अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा था, थोड़ा और दे रहे, everybody like हाँ चल रहा है, अच्छा मजा आ रहा है. Okay. And there was I forgot to mention Priya Gupta, the very beautiful person from In and Out. I think it wouldn't have been possible even without you, because you were the driving force behind Gal Ban Gayi. So thank you so very much. Thank you, Priya, for getting this gana back, yeah, and pura entire T-Series team. Sam, this one's for you. Aapki journey in log ke saath kitna pareshan kiya in log ne, ya sab kuch normally nikal gaya? So they're the hardest working people these two. They trained for about 2 weeks, action and dancing. We had to design a new way to teach
dancing to Vidyut, which was quite a fascinating experience working with him. I've learned a lot from both of these guys, especially their dedication. Lekin pehle to Sukhbir Paji, the song, thank you very much. Meet Bros, they're my brothers. Kumar Paji, thank you all for coming here. Priya, thank you. My partner in crime, Paresh. And I want to thank Bhushan Ji. थैंक यू सो मच. मीट ब्रोज का जलवा हमने सुन लिया, अभी देख भी लिया. कुमार पाजी, आपसे जानना चाहूँगा, एक एक आइकॉनिक गाना इसको वापस से लाना, और व्हेन वो लड़की वाली लाइन जो आती है सर, वो कैसे सोचते हो आप? मतलब वो व्हेन यू टेल मी मैं हॉट सोनी है, हाँ मैं मतलब मैं वो कैसे फील करते हो आप? मुझे फील नहीं करता, मैं मैं लिखता हूँ बस. कहीं प्लान नहीं करता गाना के पीछे. पहले तो भूषण जी का थैंक यू, ये पूरी टीम कंबाइन की है उन्होंने, प्रिया जी और सुखबीर पाजी से. मेरी 16 साल पुरानी एसोसिएशन है. मैंने इश्क तरह झड़पावे हमने गाना कमांड किया जी. फिर मैं बहुत हैप्पी हूँ पाजी के लिए. एक्चुअली मैं तो चाहता था कुछ ऐसा धंगामा हो जाए, एक्चुअली आने वाले टाइम पे भी कुछ ज़बरदस्त करें. तो मीत ब्रोज थैंक यू, सैम और सबका थैंक यू. और वो लाइन जो है ना वो आ जाती है, मतलब फील नहीं करने की ज़रूरत नहीं है. मैं इसलिए लिखता हूँ कि आप लोग फील करें लाइन. इसकी सीक्रेट मैं बता देता हूँ, जब भी कुछ अच्छी लाइन चाहिए होती है पाजी को चेक दिखा दो, लाइन आ जाती है. असलियत ये निकली है. ऐसी भी कोई बात नहीं है वैसे. मतलब पाजी कितना, पाजी आज जो पहली बार मिले थे वो डायलॉग क्या, मतलब नहीं, वो डायलॉग बताओ क्या बोला था आपने? वो मेरा मुझ में कछु नहीं जो लागे सो तेरा, पर रिकॉर्डिंग से पहले भैया तू चेक दे देना मेरा. किल्ड इट. और क्या चाहिए इसके अलावा, है ना? सो नाउ इट्स ओवर टू यू गाइस. आप लोगों के सवाल जी. प्रिया पॉन हो जाए. You've done an English rap and a Punjabi rap also. Yes. So it's always very difficult to bring back a song. जो हम सब ने इस पर डांस किया होगा, आई एम श्योर. ऐसा कोई नहीं होगा यहाँ पे जिसने गल बन गई पे डांस नहीं किया था. और सुखबीर पाजी के साथ बहुत टाइम से वी वर प्लानिंग टू डू समथिंग, वो क्लिक नहीं हो रहा था. बट देन भूषण जी कॉल्ड एंड सेड कि वो गल बन गए को दोबारा बनाते हैं. तो जब भी वो ऐसा कुछ बोलते हैं तो पहले तो घबराहट होती है, क्योंकि इतने बड़े गाने को भी हाई हील्स किया था हमने, नचांगे सारी रात. तो डर लगता ही है, बिकॉज सब लोगों का बड़ा प्यारा होता है वो गाना. उसको अगर आप सही नहीं बैठे तो फिर गालियां बहुत पड़ती हैं. तो हमने पाजी को सुनाया कि ऐसा ऐसा किया, एंड ही अप्रूव्ड इट एंड ही सेड दैट आई लव इट. सो वी ऑल गॉट टुगेदर फॉर वन पर्सन एंड दैट्स सुखबीर, बिकॉज ही इज द रियल रॉक स्टार. इट्स ऑल फॉर हिम. सो ऑब्वियसली फिर थोड़ा सा एक अपना स्टाइल हम कहीं ना कहीं डालते हैं. सो देयर इज अ रैप व्हिच वी डिड, इसके अंदर वी हैव डन वन इंग्लिश रैप व्हिच हमने जैसे चिट्टियां खिलाई हैं, वो भी अपना एक सिग्नेचर रैप किया था. एंड वी हैव टू रियली रियली हैव टू थैंक दिस गाय हियर सैम. इन्होंने हमारा ये दूसरा वीडियो ड्रैक किया. इसके पहले हमारा गाना आया था बेफिक्रा, जो दैट वाज हिज फर्स्ट म्यूजिक वीडियो. तो इनके दोनों हमारे साथ ही हुए. एंड बेस्ट पार्ट अबाउट हिम इज दैट ये बहुत ही हम्बल इंसान है. ही इज वन ऑफ द बिगेस्ट एड मेकर्स ऑफ दिस कंट्री. बट व्हेन यू गो एंड शूट विद हिम ऑन द सेट्स, आपको ऐसा लगेगा आप किसी न्यू कम के साथ काम कर रहे हैं. दैट्स व्हाट मेक बिग मेकर्स लाइक. एंड आई वुड पर्सनली लाइक टू थैंक कुमार पाजी, जो हमेशा हु इज ऑलवेज बीन देयर फॉर अस लाइक अ ब्रदर विदाउट चेक आल्सो एक्चुअली. And Priya Gupta and entire T-Series team, Bhushan ji, and all of you here, who's going to make this song a big hit, I'm sure. And thank both the so stars much. Here, Urvashi and Vidyut, when we went on the sets, they both were sweet enough to come and meet us. I thought that hum in dono ke wahi fan ho gaye the. That's again humility, and we learned a lot from it. Thank you guys. You guys are really amazing. Thank you. Thank you so much. And aapne kaha gana jab hit ho jayega, I'm sure hit kar gaya hai aur bahut tagde dhang se hit hone wala hai. So yeah, over to you people. Aap log ke sawal. कर लीजिए. कौन था ये मेरे मित्र? आई न्यू इट. गर्ल बन गई मतलब ऑलरेडी. डेफिनेटली यू हैव क्वेश्चन तो होता है कि यार विल इट मैच व्हाट इट वाज, बट आई थिंक दे हैव वर्क्ड रियली हार्ड एंड मेड इट मच बेटर. दे हैव गिवन इट अ न्यू लाइफ सो टू स्पीक. इट्स नॉट द ओल्ड सॉन्ग, इट्स अ ब्रांड न्यू सॉन्ग. और मेरे को एज अ टोकन यू दे हैव गिवन मी अ वेरी स्पेशल रोल इन द होल थिंग, एंड आई रियली अप्रिशिएट दैट बिकॉज दे हैव टेकन इट टू अ न्यू लेवल एंड गिवन इट अ वेरी कंटेंपरेरी साउंड. हैविंग हनी सिंह ऑन द ट्रैक एड्स अ लॉट ऑफ वैल्यू, एंड देन वी हैव विद्युत एंड उर्वशी हु मेक पीपल लाइक अस लुक गुड. सो देयर देयर एंड थैंक यू सो मच फॉर बीइंग देयर एंड मेकिंग इट एक्स्ट्रा स्पेशल. मीत ब्रदर्स एंड कुमार जी, तुसी ते जान पा देंदे हो हर एक गाने दे विच. First time I met Kumar ji was over the phone. I'd never met him. Oh, check wari gal thodi galat hai thodi, kyunki he wrote Ishq without any money from me. And he wrote it in 2 minutes. Main ko tune hum kar raha tha aur ye likh rahe the. And 2 minute ke andar pura gana khatam kar rahe the. And haan? Wo gaane ki history aisi thi ki wo, inhone jab mujhe gana diya to usme beat nahi thi.
तो मैं नया नया पंजाब से आया था, ना दिमाग हिट में, ना फ्लॉप में, ना अच्छे ना बुरे में. तो इन्होंने मेरी ट्यून डरा रा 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 रा, मेरे को लगा बड़ा पैथोस है. वो जो हो पार्ट आता है ना, उसमें मुझे लगे पैथोस निकल रहा है. तो मैंने सैड गाना लिख दिया. तो पाजी एक महीने के बाद वीडियो लेके आया, मैं कहा ये क्या बना दिया. ये मेरे साथ इन्होंने बोलना बंद कर दिया कि आपने ये बना क्या दिया है, मैंने तो सैड गाना लिखा था, आपने ये नाचने वाला गाना लिख दिया. लोग बट देन ही सेड ही अप्रिशिएट द फैक्ट दैट कि एक सैड गाने को भी आप डांस गाना बना सकते हो. बट थैंक यू फॉर लिरिक राइटिंग सम अमेजिंग लिरिक्स. थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन. एंड दैट्स हाउ वी रैप अप. एक आखिरी चीज, उर्वशी विद्युत इतना अच्छा डांस कर रहे हो, कभी आपके साथ भी होता होगा ना, मतलब आम आदमी जैसा डांस करते हो या इतना ही हमेशा ग्लैमराइज्ड होता है? मतलब जैसे हम सब, मेरे केस में तो मैं उर्वशी के साथ डांस कर रहा था, कोई भी साथ में खड़ा हो जाए अच्छा ही लगता है. तो मैं ऐसे खड़ा था, अपने आप बॉडी मूव हो रही होती थी. सो उर्वशी यू, मतलब कभी भी ऐसा कुछ तो ऑफ बीट किया होगा, कुछ तो किया होगा कभी, जैसे हम लोग ऐसे नॉर्मल कर लेते हैं, इतना परफेक्ट हर समय. I've been training, but हाँ घर पे कभी ना कभी friends के साथ obviously वो offbeat होता है, वो भी इतना ही perfect होता है. वो अपने आप ही ताल के साथ हाथ सही चली जाते हैं, पता नहीं क्यों. मतलब जो भी है inbuilt है, अच्छा ही होता है ना, manufacturing defect जैसा आपने यहाँ पे बोला. Thank you guys, the song is a hit, super hit. So he's very supportive and extremely professional, super hardworking, and at times very super. You know, he's always there. He'll always be there for you. I feel that he is the most sought after and the action king, because I really love the kind of action he's done, and I think he's complimented me as well. So I thank you so much for your time. I mean, it's a pleasure to have you in Galbandi, and I have no words for you. I go completely speechless when I have to talk about you, because I've been a big fan, not only me but my entire family is a very big fan. Aapke gaano ke. Thank you. So Sukhbir rocks. Sukhbir rocks. ये पार्टी सॉन्ग है, खूब पार्टी करते हैं, रोज पार्टी होती है, बहुत मजा आता है पार्टी. हम तीनों रोज पार्टी करते हैं. सो वर्क हार्ड एंड पार्टी हार्ड, दैट्स माय आईडिया. पार्टी हार्डर विद गर्ल बन गई. गर्ल बन गई. पहले ने मान तो देखा है, एक्शन एंड स्मोक का ऐसा सब करते हो रियल लाइफ में आप, ऐसे है कितना डिफरेंट है स्मोक करना आपको पसंद है? जी जी बिल्कुल नहीं, ये सेट पे फर्स्ट टाइम मैंने उस टाइम सीखा था कि कैसे स्मोक किया जाता है. मैं बिल्कुल भी एडवाइस नहीं करूँगी यंग चिल्ड्रन को या फिर जो भी मेरे साथ के लोग, स्मोकिंग इज डेंजरस टू हेल्थ. प्लस एडिंग टू दैट आई वुड से कि कैरेक्टर के लिए करना पड़ता है. या वी आर एक्टर्स ऑल्सो. मेरे डायरेक्टर जो सैम है, सैम अहमद, उनके माइंड में था एक एंजेलिना जोली का लारा क्रॉफ्ट सॉर्ट ऑफ अ कैरेक्टर. So the character itself in Gal Ban Gayi was a complete real badass girl, ek bahut hi badass ladki ka character. Urvashi, also your beat pe booty dance which you have shared, it was very nice. So how was it going for that, you know, into classical form? Okay, well thank you so very much. I know there is an article that how Urvashi won the hearts doing the beat pe booty challenge. The beat pe booty challenge was for Jacqueline Fernandez, Tiger Shaw, and for Remo D'Souza. Bina rehearsal ke kar diya unhone. And the classical twist. Classical ka kar diya unhone. Koi rehearsal nahi di, seedha. Nahi, wo sirf classical twist diya, wo kuch naya tha. Thank you. Also with you, humne aapko commando mein dekha, course mein, abhi commando 2 mein dekhenge. Do you like action only? We will see only in action thrillers, action genres. Jis jis cheez mein dekhna chahenge, wo sab kar lenge. Sab kuch. Also, अरे यार उर्वशी बहुत टैलेंटेड है, बहुत ब्रिलियंट है. उनके किसी भी तरह का कैरेक्टर, जैसे उन्होंने बोला वो सिगरेट नहीं पीती है, फिर भी उन्होंने कैरेक्टर के लिए पिया. शी इज अ ब्रिलियंट प्रोफेशनल, किसी भी तरह का कैरेक्टर उर्वशी जी. आई थिंक द पेयरिंग लुक्स ग्रेट एंड पीपल हैव बीन अप्रिशिएटिंग द पेयरिंग. सो या आई हैव ऑलवेज लव्ड वर्किंग विद हिम. आई थिंक विद इज अ फैंटास्टिक पोस्टर. Also Urvashi, your tattoo is very nice. What exactly it is and what? See, Operatic Queen is for my fans, because mera pehla single jo aaya tha Yo Yo Honey Singh ke saath tha. Also I want to add up that Yo Yo Honey Singh, I really miss you. I mean, we all miss you. Absolutely. A lot. Aapne jo rap kiya hai the time ke baad, thank you so much for doing rap. और ये जो नाम है मेरा, ये यो यो हनी सिंह ने मुझे नाम दिया था अंबरा द क्वीन, लग दी मैं जी में अंबरा द क्वीन. सो इट्स बेसिकली फॉर हिम एंड फॉर ऑल माय फैंस. उर्वशी जी, आपने तीनों की आवाज में अगर गाना, जब भी आप दोनों कोई गाना करते हैं क्या खास बात देखते हैं कोई भी गाने में, और क्या सलाह मशवरा होता है आप दोनों के बीच? देखिए, जब भी हम कोई गाना करते हैं उसके पीछे हमारा प्राइम मीत ब्रदर्स की जो इमेज है वो है पार्टी सॉन्ग्स
और धमाल करना। और अभी वैसे ही वेडिंग सीजन आ रहा है नवंबर दिसंबर, तो उसके लिए हमारे हिंदुस्तान को चाहिए कि सब नाचें पंजाबी शादियों में। तो भूषण कुमार जी ने फ़ोन करा, उन्होंने कहा गाना रिक्रिएट करना है और इससे बेटर गाना क्या हो सकता है कि लड़का लड़की की गल जब बात बन जाती है तो उसकी उनकी शादी होती है, तो गल बन गई इज़ स्पेसिफिकली मेड फुल पार्टी धमाल। उसमें हनी सिंह है साथ में हमारे, सुखबीर पाजी हैं, नेहा कक्कड़ हैं और हम लोग हैं, तो चार चार आर्टिस्ट मिलके एक गाना कर रहे हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कोशिश पूरी है धमाल करने की, बाकी आप मीडिया वालों का प्यार रहेगा तो गाना जरूर चलेगा। जब बहुत सारे सॉन्ग को रिक्रिएट किया जा रहा है, तो ऐसा कोई गाना है जिसको आप आपकी ख्वाहिश हो कि रिक्रिएट होना चाहिए, पुराने ज़माने का कोई एक गाना अगर आप गुनगुनाना चाहें या फिर उसके बारे में बताना चाहें? बहुत सारे ऐसे गाने होते हैं जो एक्चुअली हम लोग रिक्रिएट मोस्टली वो वाले गाने करते हैं जिसमें हमको लगता है कि उसका एक पार्ट लेके हम नया गाना, जैसे हमने हाई हील बनाया था तो हाई हील में हमने सिर्फ वो जो एक म्यूजिक पार्ट था वो लेके पूरा गाना नया बनाया था, बाकी पूरा गाना नया था। नचांगे सारी रात में भी हमने ये किया था और गलबनगे में भी हमने ये किया है, तो हमेशा कोई ऐसा पार्ट हमको अट्रैक्ट करता है तो उसके उसके ऊपर हम गाने बनाते हैं। हम लोगों के अपने अपने फेवरेट्स हैं और हम 10 ओरिजिनल्स के बीच में कभी एक गाना भी कर देते हैं। जैसे एक आर डी बर्मन का गाना है, जाने जा जाने जा ढूंढता फिर रहा हूँ तुम्हें रात दिन में, तो ये गाने का रिक्रिएट करने का सपना है बिकॉज ये ऐसी मेलेडी है जो यूथ ने, जो भी 18 से 25 साल के बच्चे उन्होंने उनके टाइम पे नहीं था ये गाना, तो वी वुड लव टू डू दैट। मीट्रोस पंजाबी सॉन्ग्स जो है काफ़ी ट्रेंड एक बन सा गया है आजकल, हर सॉन्ग जो मेन शादियों में बजते हैं, जो फेस्टिवल्स में बजते हैं, तो पंजाबी एक ट्रेंड सा बन गया, तो इसके ऊपर हमका क्या कहना है? पंजाबी गानों का ऐसा है कि पंजाबी गानों के अंदर एक बाउंस है नेचुरल, तो पब्लिक डिमांड से हिट हुआ है, ऐसा नहीं कि हम लोगों ने उसको प्रमोट कराया गाना, उसके अंदर एक भांगड़ा आता है अपने आप, हर आदमी जो गांव में भी बैठा होगा वो भी अपने कंधे बैठे बैठे कंधे ऊपर नीचे कर सकता है। तो उसकी खासियत ये है पंजाबी गानों को कि यूनिवर्सली लोग उस पर डांस करते हैं, इसलिए आई थिंक पंजाबी गाने और हम लोग पंजाबी हैं तो इसलिए आज एक ठप्पा लग गया है कि कोई भी पंजाबी गाना करना हो उसे हिट करना हो तो इनके पास चलो, तो वो हमारा कनेक्शन है ऊपर वाले की तरह से। पर हम लोग हर टाइप के गाने बनाते हैं, जैसे हमारा छम छम आया, पिंक लिप्स आया, तो हिंदी गाने थे वो, नचा फराटे, तो हम लोग हमेशा ये कोशिश करते हैं कि जैसी सिचुएशन हो उस तरह का गाना बनाए। पंजाबी फिनेटिक्स जो है वो बोली में बड़ा बाउंस है, जिसकी वजह से एक इकलौती ऐसी भाषा है पूरे हिंदुस्तान में जिस जो बॉलीवुड में जिसपे पिछले 15-20-25 साल से गाने बन रहे हैं यही, और बार बार बनते जाते हैं वो उसकी लैंग्वेज की वजह से।